कभी कभी डाइट के समय भी मन में चटर पटर खाने की इच्छा इतनी हो जाती है ना, समझ नहीं आता है कि क्या खाएं। तो ये नाश्ता आप बना के जरूर ट्राई करना। इसे ना गुजराती मुठिया कहते हैं। इसे ना मैं अपने स्टाइल में बनाती हूँ। तो सबसे पहले लौकी को रेत लिया है, फिर इसमें काली मिर्च, लाल मिर्च, अदरक और हरी मिर्च डाली है, बेसन और नमक डाल दिया है, इस तरीके का बैटर बना दिया है। फिर ये जुगाड़ का स्टीमर लगा के मैंने इसे स्टीम कर दिया है। आपके पास स्टीमर होगा ना तो उसमें स्टीम कर लेना। फिर इसके छोटे छोटे ऐसे मुठिया को काट लिया है। अब मेन तो तड़का होता है यार इसका। ऑयल में अदरक, हरी मिर्च, करी पत्ता, राई, लाल मिर्च और सफेद वाला तिल ले लो और उसके बाद ये मुठिया को डाल के हाई फ्लेम पे टॉस कर लो। ऊपर से नमक, नींबू डाल के मजे से मुठिया को सर्व करो। क्या टेस्टी लगती है, एक बार ट्राई करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।